गाइस आई एम श्योर आज सब बढ़िया ही होंगे। आज हम फोटोशूट में जाने वाले हैं। फोटोशूट में जाने से पहले हम चाय पीते हैं। चाय पीकर अपने बैकपैक को रेडी करते हैं। बैकपैक को रेडी करते हैं तो अपन इसमें गोगल्स, ट्राइपॉड वगैरह सब रखते हैं। पेट्रोल पंप में आते हैं, अपनी बाइक में पेट्रोल भरवाते हैं। फिर अपन आ जाते हैं रेलवे स्टेशन। रेलवे स्टेशन पे आने के बाद हम यहाँ पर टाइमिंग को देखते हैं कि फिक्स टाइम पे कौन सी रेल आने वाली है। रेलवे का शेड्यूल देखने के बाद हम यहाँ पर फोटोशूट करने लग जाते हैं। 1 घंटे बाद, 15 मिनट बाद बहुत सारी ट्रेनें आती है तो हम उसका शेड्यूल मैच करते हैं। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर फोटोशूट करते हुए हमारा दोस्त फन करने लग जाता है, थोड़ी वीडियो शूट करते हैं हम यहाँ पे। रील्स वगैरह अगर आपको देखनी है तो हमारे इंस्टाग्राम पेज पर आ सकते हैं आप। काफी मुश्किल से ट्रेन का फोटोशूट कर पाते हैं क्योंकि उसकी टाइमिंग और हमारा फोटोशूट करना बहुत मुश्किल पड़ जाता है। फोटोशूट करके हम घर की तरफ निकल जाते हैं। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।